सो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज कठुआ का मौसम बहुत ही हसीन लाजवाब। देखो, दिन में ही रात का फील हो रहा है यार। सच में बहुत अच्छा मौसम है कठुआ का। आप भी बताना कहाँ कहाँ आज बारिश पड़ने वाली है। वैसे हमारे इधर तो आज पड़ने वाली है, आप देख सकते हो, है ना। देखो पीछे अच्छा मौसम है ना। हाँ, बाय बाय। बताना कमेंट में कहाँ कहाँ ऐसा मौसम है।